नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब। आज हम आ चुके हैं इकबाल ऑटो वर्कशॉप पे, जो कि बाइक का काम करते हैं। तो उनसे आज हम अपनी बाइक सर्विस करवाने आए हैं, तो जिसमें देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है बाइक के अंदर, क्या नहीं है, क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या खूबियां हैं, तो सारी चेक करेंगे दोस्तों। तो अभी हम चलते हैं बाइक मैकेनिक के पास। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये ऑयल गिरा हुआ है। तो ये ऑयल ओवर होने के कारण निकला है, वो भी एयर सिलेंडर के अंदर से, जहाँ से हवा निकलती है, हवा जाती है। तो तकरीबन दोस्तों ये 250 से 300 ग्राम ऑयल है जो बैक मारा है इंजन ने, कि ये गड़बड़ हुई है, इसलिए कि घर के अंदर सर्विस की गई है इसकी। आप देख सकते हैं इसका इंडिकेटर का काम होगा। टैंक की सफाई हो रही है, पेट्रोल टैंक की। उसके बाद अपना थोड़ा सा प्रॉब्लम इंजन के लीकेज में भी थी, तो वहाँ भी इंजन को एमसील लगा के उसे ठीक किया गया है। उसके बाद ब्रेक शूज़ डलेंगे नए वाले आगे वाले टायर में, और आगे का इंजन ये अपना ब्रेक वायर भी नहीं डला है दोस्तों, ब्रेक वायर भी ख़राब था। उसके बाद आगे का सस्पेंशन है राइट साइड का, वो भी लीकेज है, उसका सील लीक है, तो वो भी दोबारा डलेगा, रिपेयर होगा। इंजन की सर्विस चैन सेट नया डलना है। ब्रेक फिट कर दिया गया है दोस्तों, आगे का टायर फिट कर दिया गया है। आप देख ही सकते हैं दोस्तों कैसे मिस्त्री काम कर रहा है, दबादब कितना फास्ट काम कर रहा है। आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ये इंडिकेटर हैं जो इसके साथ के जो आते हैं बाइक के, ये ओरिजिनल इंडिकेटर हैं, यही लगाए जा रहे हैं अभी। दोस्तों इस चीज़ में आपको सभी को पता होना चाहिए वैसे भी, सर्विस में क्या क्या काम होता है, और वैसे मोटरसाइकिल या बाइक क्या क्या काम मांग सकती है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए कैसे कैसे करता है अपना जो मिस्त्री होता है। अभी सस्पेंसन निकाल के सस्पेंसन का काम चल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों हम मिस्त्री से पूछेंगे सस्पेंशन में क्या क्या काम कैसे होता है। सबसे पहले शॉकर को खोल लेना चाहिए, उसके बाद एक सील ठोक देनी चाहिए। फिर उसके अंदर ये लॉक है, तो लॉक डालना चाहिए। बात खोल दीजिए। लॉक इसलिए होता है कि शॉकर की सील बाहर ना आए। शॉकर सील डालने के बाद उसके बाद ये रॉड को साफ कर लेना चाहिए, साफ कपड़े से। अगर माड़ा मोटा भी रहता होगा तो शॉकर सील काम नहीं करेगा। उसके बाद सावधानी पूर्वक बढ़ते हुए इसके अंदर डाल देनी चाहिए। और उसके बाद ये जो शॉकर कूलर होता है उसको इसके अंदर इस तरह फिट किया देना। उसके बाद ये तेल के 5 नंबर शॉकर देना। अच्छे से टाइट करते हैं इसको। अगर लूज रह गया तो कोई लीकेज रहने का खतरा बने रहेगा। बंद करो करे। और ये नट खींचने के बाद स्प्रिंग को अच्छी तरह से पहुँच कर इसके अंदर डालें, और फिर इसके अंदर 100 या 150 ग्राम ऑयल डालें। ऑयल डालने के बाद ये नट। तो दोस्तों फाइनली सस्पेंशन का काम हो गया, सस्पेंशन तैयार हो गया है, अभी फिट कर रहे हैं।
तो दोस्तों हम जो चैन सेट लेके आए हैं उसको दिखाने जा रहे हैं अभी। ये चैन सेट है दोस्तों, बिल्कुल नया चैन सेट है। ये बजाज डिस्कवर 100M में 800 रुपये का पड़ता है दोस्तों। बिल्कुल ओरिजिनल चैन सेट है दोस्तों इसका ये। तो चैन सेट भी नया मांग रहा था बाइक, तो चैन सेट भी नया डाला जा रहा है। तो दोस्तों फाइनली काम हो चुका है बाइक का, लगभग पूरा काम हो गया है। तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों, इसके इंडिकेटर आपको जगा के दिखाएंगे किस तरह से लुक दे रहे हैं। अभी बाइक में काफ़ी अच्छा फील आ रहा है, अभी चलाने पे, स्टार्ट करने पे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है, जैसे नई बाइक थी उस तरह की बन चुकी है। तो फाइनली दोस्तों पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना न भूलिएगा। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।